नमस्कार, मैं डॉक्टर आशीष गुप्ता, फेफड़े और सांस की बीमारी का स्पेशलिस्ट हूँ। आज आपके बीच में मैं सांस की बीमारियों से होने वाली दिक्कतों के लिए मैं आया हूँ। इसमें आपको खांसी, जुकाम, सांस फूलना, एलर्जी होती है, तो ऐसे इन लक्षणों को नज़रअंदाज ना करें। और ये अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, सीओपीडी के इन्फेक्शन हो या फेफड़ों में किसी भी तरह का गंभीर इन्फेक्शन हो सकता है, इसका निदान करें। सांस से जुड़ी समस्याओं के बचने के मेनली जो ज़रूरी है, जैसे पॉल्यूशन से बचें, मास्क लगा के घर से जब भी निकलें मास्क लगा के निकलें, धूम्रपान छोड़ें, सिगरेट ना पिएँ। और अगर आपको इन सब लक्षणों की दिक्कत है तो आप उनको ज़रूर अपने निकट डॉक्टर को ज़रूर दिखाएँ। अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाएँ, अपने हरी सब्जियाँ, दूध और खान-पीन सही रखें। अगर आपको इसके बीच भी कोई दिक्कत आती है तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं।